हेलो दोस्तों, बाबा जी मोबाइल सॉफ्टवेयर में आपका स्वागत है। चलिए आज आपको दिखाते हैं जियो के डोंगल से जियो के कीपैड मोबाइल को कैसे फ्लैश किया है, जो कि मेरे पास मॉडल है जियो का F220B। इसको कैसे जियो के डोंगल से फ्लैश करेंगे चलिए आज बताते हैं। और दोस्तों एक ज़रूरी बात, आप चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको मिलता रहे। हेलो दोस्तों, बालाजी मोबाइल सॉफ्टवेयर सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज हम जिस फ़ोन को फ्लैश कर रहे हैं वो है हमारा जियो का कीपैड फ़ोन, जिसका मॉडल नंबर है F220B, जो कि हम जियो के डोंगल से फ्लैश कर रहे हैं। आप देखते हैं कि हम जियो के डोंगल से फ्लैश कर रहे हैं आपको, क्योंकि ये क्यूफिल टूल से नहीं हो रहा, तो इसलिए हमने ये वेलकम फ़ोन है इसलिए जियो के डोंगल से फ्लैश किया। बाकी अदरवाइज फ़ोन अलग अलग तरह से, कुछ फ़ोन अलग अलग तरह से फ्लैश होते हैं। फिलहाल ये वेलकम है तो हमने यूनिटी डोंगल से किया है, ये फ़ोन फ्लैश हो रहा है। चलिए आपको बताते हैं कैसे इसको फ्लैश करना है। सबसे पहले आपको अपना डिवाइस मैनेजर ओपन करना है, जो कि हमने ये साइड में ओपन कर रखा है। उसके बाद अपना यूनिटी डोंगल कनेक्ट करना है, जो कि हमने कनेक्ट करवा लिया था। और ये अल्टीमेट मल्टी टूल, इसको ओपन करना है, रन कराना है हमें सिस्टम में। रन कराने के बाद आपको इसकी फ्लैश फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है और उसके बाद प्रोग्राम फ्लैश फाइल को टिक करना है। और ये 3 लाइन्स जो दिखी हैं इसको टिक करना है, फाइल को सिलेक्ट करना है। उसके बाद हम मोबाइल को स्टार और हैश एक साथ प्रेस करके USB केबल से कनेक्ट करेंगे। उसके बाद फ्लैश बटन पे क्लिक करेंगे। फ्लैश बटन पे क्लिक करने के बाद ये मोबाइल हमारा फ्लैशिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और ये फ्लैश हो रहा है। बस इतना सा प्रोसेस करना है। और सॉफ्टवेयर संबंधित कोई भी और जानकारी थी तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करें, ताकि हम आपके लिए और बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकें। और चलिए देखते हैं फ्लैश हो रहा है कम्प्लीटली। इसको देखते हैं फ्लैश होने देते हैं, इसको थोड़ा टाइम देगा। मैं स्पीड प्ले बिल्कुल भी नहीं करूँगा, क्योंकि ये मेरा लाइव वीडियो जो मैं खुद का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ तो शेयर करता हूँ। दोस्तों एक बात बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो जो भी देखें पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो अपडेट मिलते रहें। और दोस्तों कोई भी दिक्कत हो सॉफ्टवेयर संबंधित तो हमें कमेंट करें, मैं उस पर आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बना दूँगा, मैं उसके लिए कोई दिक्कत। तो चलिए देखते हैं कम्प्लीटली फ्लैश हो रहा है। ये कम्प्लीटली हमारा फ्लैश हो चुका है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग एंजॉय करें।